हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये बलेनो गाड़ी है मारुति नेक्सा की। और देख सकते हैं इसका जो लो आर्म है जिसे हम चिमटा बोलते हैं, उसका देखिए बुश बिल्कुल डैमेज हो गया है। ये गट गट का आवाज़ कर रहा था, तो फाइनली हम इसे निकाल रहे हैं बाहर की तरफ। निकाल भाई, इसमें नया बुश डालेंगे ओरिजिनल मारुति का। देखिए, देख रहे हो ना, ये बुश कट के पूरा हाथ में आ गया है। ये क्या कर रहा था, नीचे की तरफ घट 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 की आवाज़ कर रहा था। देखिए किस्सा मार रहा है ये। तो अभी हम ये मारुति का ही ओरिजिनल बुश के अंदर लगाएंगे। देखिए, ये ओरिजिनल ही बुश है मारुति का। ये हम इसके अंदर डालने वाले हैं। और हमारी जो प्रॉब्लम है सस्पेंशन नॉइज़ की, जो ये आर्म आवाज़ कर रहा है, वो नॉइज़ प्रॉब्लम एकदम ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नए छोटे वीडियो के साथ में। थैंक यू।